हेलो गाइस, वेलकम टू टेक डेज। आज हम बात करेंगे बोट स्टोन 200 ब्लूटूथ स्पीकर की। जब भी हम एक नया ब्लूटूथ स्पीकर लेने का प्लान बनाते हैं तो हम अपने बजट को कंसीडर करते हैं और उस बजट में हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें एक बढ़िया स्पीकर मिले जिसकी बढ़िया साउंड क्वालिटी हो, बेहतरीन बैटरी लाइफ हो, साथ में वो पोर्टेबल भी हो। इसके अलावा अगर हम उस स्पीकर को आउटडोर में भी यूज़ कर सकें तो और भी बढ़िया बात हो जाती है। तो क्या बोट स्टोन 200 उन एक्सपेक्टेशंस पे खरा उतरता है? आइए जानते हैं। इस स्पीकर की स्पेसिफिकेशंस की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 3 वॉट का सिंगल स्पीकर और पीछे आपको मिलता है एक पैसिव रेडिएटर। तो पैसिव रेडिएटर एक तरह से एडिशनल स्पीकर होता है जिसका काम होता है बेस को थोड़ा बढ़ाना। बैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलती है 1500 mAh की बैटरी और 10 घंटे का प्लेबैक टाइम। स्पीकर दिखने में काफ़ी पोर्टेबल है, काफ़ी छोटे साइज का है। वेट इसका है रफली 340 ग्राम। इसके अलावा इस स्पीकर में आपको मिलती है IPX5 की ड्यूरेबिलिटी रेटिंग। IPX5 का मतलब है कि ये स्प्लैश रेजिस्टेंट है, तो अगर गलती से इसके ऊपर पानी गिर जाए या अगर आप इसको आउटडोर में यूज़ कर रहे हैं और बारिश इसके ऊपर पड़ जाए तो इसको कोई नुकसान नहीं होगा। IPX5 का मतलब ये नहीं है कि आप इसको लेकर स्विमिंग पूल में जंप मार दें और सोचें कि इसको कुछ नहीं होगा। जी नहीं, IPX5 का मतलब होता है कि ये सिंपली स्प्लैश रेजिस्टेंट है। पानी में इसको डुबाओगे तो फिर ये ज़रूर ख़राब होगा। बॉक्स में आपको स्पीकर के अलावा मिलती है एक माइक्रो USB टू USB चार्जिंग केबल। इसके अलावा एक 3.5 mm ऑक्सिलरी केबल जिससे आप इस स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हैं अपने कंप्यूटर के साथ। इसके अलावा कुछ डॉक्यूमेंटेशन। डिज़ाइन की बात करें तो ये स्पीकर आपको 3 कलर वेरिएंट्स में मिलता है, एक ब्लैक, एक ब्लू और एक ऑरेंज। क्योंकि फोटोज़ में मुझे थोड़ा ये रगेड लग रहा था तो मैंने ब्लैक वाला ऑर्डर किया अमेज़ॉन से। टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब मैंने बॉक्स खोला तो इसके साइज़ को देखकर मैं थोड़ा सा सरप्राइज हो गया क्योंकि मैं थोड़े बड़े साइज़ का एक्सपेक्ट कर रहा था। पर यहाँ पर जो इसका साइज़ है थोड़ा छोटा है, पर अच्छी बात है, काफ़ी कॉम्पैक्ट है। आपके हाथ में जैसे आप देख पा रहे हैं बिल्कुल आपके हाथ में फिट हो जाता है। क्योंकि इसका साइज़ काफ़ी कॉम्पैक्ट है तो आप इसको ईजिली कैरी कर सकते हैं अपने साथ। इवन आप इसको अपनी पॉकेट में भी रख सकते हैं। हालांकि आपकी जीन्स की पॉकेट में तो ये फिट नहीं होगा, पर पजामास की पॉकेट में ये अच्छे से फिट हो जाता है। यहाँ टॉप पर आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाते हैं, पावर ऑन एंड ऑफ का बटन, वॉल्यूम डाउन, प्ले एंड पॉज और साथ में वॉल्यूम अप का बटन। ये जो वॉल्यूम अप एंड डाउन के बटन्स हैं आप इनको यूज़ कर सकते हैं ट्रैक्स को आगे पीछे करने के लिए भी। तो अगर आप इन बटन्स को 2-3 सेकंड्स के लिए प्रेस करके रखेंगे तो ट्रैक आगे हो जाएगा और यहाँ पर इसको 2-3 सेकंड प्रेस करेंगे तो ट्रैक पीछे हो जाएगा। इस स्पीकर में बिल्ट इन माइक्रोफोन है जिससे आप अपनी कॉल्स को अटेंड कर सकते हैं स्पीकर के ऊपर ही। यहाँ साइड में आपको फ्लैप मिलता है जिसके अंदर आपको पोर्ट्स मिलते हैं USB चार्जिंग के लिए और ऑक्सिलरी इनपुट के लिए। यहाँ नीचे आपको एक ट्राईपॉड माउंट मिलता है जो अभी तक जो स्पीकर्स मैंने देखे हैं उनमें मैंने ये पहली बार नोट किया है कि यहाँ पर एक ट्राईपॉड माउंट है। तो इसकी एग्जैक्ट फंक्शनैलिटी तो मुझे पता नहीं, शायद आप अपनी बाइक में शायद कोई ऐसा माउंट हो तो आप इसको लगा के आप ड्राइव कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक रबड़ का फ्लैप मिलता है कैरी करने के लिए, तो आप इसको आराम से कैरी कर सकते हैं या आप इसको कहीं टांग भी सकते हैं इसके थ्रू। तो आइए इसको पावर ऑन करते हैं और टेस्ट करते हैं इसकी साउंड क्वालिटी। पावर बटन को आपको 3-4 सेकंड्स के लिए प्रेस करके रखना है। अब इसे कनेक्ट करते हैं अपने मोबाइल के साथ। जैसे ही कनेक्ट होता है तो एक साउंड प्ले होता है। अब मैं यहाँ पर 2-3 सॉन्ग्स प्ले करता हूँ ताकि हम इसकी साउंड क्वालिटी को टेस्ट कर सकें।
This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. जैसे कि आपने सुना कि बोट स्टोन 200 की जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। बेस की बात करूं तो क्योंकि यहाँ पर आपको मिलता है एक पैसिव रेडिएटर, तो बेस अच्छा है। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत बेहतरीन है, पर इस साइज़ के हिसाब से जो बेस हमें मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा है। अगर मैं इसे कंपेयर करूँ लॉजिटेक X50 जो भी 3 वॉट का स्पीकर है, तो इसके हिसाब से जो इसका बेस है वो काफ़ी अच्छा है, क्योंकि पैसिव रेडिएटर हमें मिल रहा है, इसमें पैसिव रेडिएटर नहीं है। मिड रेंज की बात करूं तो वोकल्स में क्लैरिटी मुझे सुनाई दी, साथ में ट्रेबल भी अच्छा है। 3 वॉट के हिसाब से जो साउंड है वो काफ़ी लाउड है, साथ में फुल वॉल्यूम पर जो डिस्टॉर्शन है वो ना के बराबर है, काफ़ी मिनिमम डिस्टॉर्शन है फुल वॉल्यूम पर। तो ओवरऑल जो इस स्पीकर का साइज़ है और जो इस स्पीकर का प्राइस है उसके हिसाब से जो साउंड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी है। अब बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स की। तो प्रोज की बात करूँ तो जो इस स्पीकर का प्राइस है उस हिसाब से जो इसकी साउंड क्वालिटी है काफ़ी अच्छी है, साथ में ये काफ़ी पोर्टेबल स्पीकर है। बैटरी लाइफ की बात करूं तो आपको 10 घंटे के आसपास का बैटरी बैकअप मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छा है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। साथ में आपको IPX5 की ड्यूरेबिलिटी रेटिंग मिलती है, जो मेरे हिसाब से इस प्राइस रेंज में मिलना थोड़ा मुश्किल हो जाता है बाकी स्पीकर्स में। कॉन्स की बात करूं तो कोई खास कॉन मुझे नहीं लगा इन स्पीकर्स में, क्योंकि इस स्पीकर का जो प्राइस है वो काफ़ी कम है। हालांकि जो इन्होंने यहाँ लोगो दिया है, मैं चाहता था कि थोड़ा सा अगर छोटा होता ये लोगो और थोड़ा सा फेडेड होता तो थोड़ा अच्छा लगता, और भी ऐसे भी बुरा नहीं लगता है, पर अगर लोगो थोड़ा सा छोटा रखते ये तो थोड़ा सा और अच्छा लगता। तो दोस्तों, अगर आपका बजट 1000 या उसके आसपास का है और आप ढूंढ रहे हैं एक सुपर पोर्टेबल स्पीकर जिसकी साउंड क्वालिटी अच्छी हो, बैटरी लाइफ काफ़ी बेहतरीन हो, साथ में आपको IPX5 की वाटर रेजिस्टेंस भी चाहिए, तो बोट स्टोन 200 आपको डेफिनेटली कंसीडर करना चाहिए। तो दोस्तों, ये था मेरा रिव्यू बोट स्टोन 200 ब्लूटूथ स्पीकर का। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ। साथ में इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट टाइम।